सेटिंग में 690 मिली HG, ये मिली HG है ना, ये वैक्यूम का यूनिट है। कभी कैसा अभी वेट को ग्राम में मिलीग्राम में ऐसा बताते हैं। 690 मिली HG, मैक्सिमम 690 कर सकते हैं इसमें। ओके, ಅದಕ್ಕಿಂತ ಕಡಿಮೆನೇ ಮಾಡಬಹುದು हाँ 690 अभी ಕಡಿಮೆ हमें चाहिए 200 मिली HG, इसको करते हैं हम 200 मिली HG करते हैं इसको। फिर से एंटर। ओके, फिर से सेटिंग में जाएंगे। इसमें कितना होल्ड, ये मिली HG होने के बाद कितना 200 मिली होने के बाद कितना टाइम सेट रहना चाहिए। वो बिस्किट में सब कितना करता है, 2 मिनट करता है, नहीं तो 1 मिनट करता है, ज्यादा से ज्यादा 1 मिनट करता है। फिर से सेट दबाया तो इसमें यूजर आईडी कर सकते हैं। सैंपल टेस्टिंग का प्रिंटर कनेक्ट किया तो ये सब बात है, कितना नंबर ऑफ सैंपल, Number of batches. ये सब कर सकते हैं। ये सब होने के बाद एंटर। अभी ये स्टार्ट करने के लिए स्टार्ट पंप ऑन कर देता है क्या? पंप ऑन है। अभी एक गलती किया है। अभी देखिए 500 मिली HG आ गया। ये कैसा आ गया, ये ब्लॉक हो गया। देखिए ये गलत है, ಆಫ್ ये ऑफ में है, ये ऐसा रहना है। ओके, ये आरो ऐसा रहना है। ಹಿಡಿತಿದೆ ಸರ್ ವಾಕ್ಯೂಮ್ ಫುಲ್ ಆಗ್ತಿದೆ ಈಗ ನೋಡಿ। ये सब बराबर रहना चाहिए, देखिए नहीं तो पकड़ेगा नहीं, सही से रहना। देखिए थोड़ा भी थोड़ा ये हो गया ना, वैक्यूम बोला तो उसका अंदर कुछ भी हवा नहीं रहता है। 50 बार